दोस्तों आप सबका एक बार फिर से स्वागत है व्हाइट रोज जैसे। दोस्तों आपको पता होगा कि मैंने कुछ ही दिन पहले आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे एक मैसेज दिया कि स्मार्टपिक के फ्री में सैंपल मिल रहे थे। बहुत लोगों ने ऑर्डर किया होगा, मैंने पोस्ट डिलीट कर दी क्योंकि लिंक ही एक्सपायर हो गई थी। तो आपको भी इसका मतलब पूरा प्रॉब्लम बताना है स्मार्टपिक का पूरा। तो सबसे पहले मैंने पार्सल मंगा लिया और मुझे आज ही रिसीव हो गया, मतलब 2 ही दिन में। कल परसों ही मैंने परसों रात को 9 बजे ऑर्डर किया था और आज सुबह मुझे रिसीव होगा। आज दोपहर को मुझे टाइम मिला इसलिए मैंने आज अनबॉक्सिंग करने लिया है। देखिए ये वाला पार्सल मुझे रिसीव होगा, मैंने फाड़ के देख लिया, मतलब पूरा तो अनबॉक्सिंग नहीं किया, सिर्फ ऊपर से फाड़ लिया कि क्या है देखने के लिए। देख सकते हो स्मार्टपिक इसका ब्रांड है और दोस्तों देख सकते हो 2 ही दिन में मतलब बहुत वीआईपी की तरह की पैकेजिंग दी है। सबसे पहले मैं आपको इसका अनबॉक्सिंग करके दिखा देता हूं। देख सकते हो ये वाला मतलब इसका डिटेल्स है, कुछ देख सकते हो बहुत वीआईपी टाइप, बहुत प्रोफेशनल टाइप का इन्होंने बहुत सारा पैकिंग दिया है। तो आगे मैं आपको क्या-क्या है दिखाने वाला है। देख सकते हो ये वाला इसके अंदर एक बॉक्स है, तो ये भी पढ़ के दिखाने वाला। तो बहुत मैं इसका बहुत देर से इंतजार कर रहा कि कब आएगा। तो लास्ट को मुझे मैसेज मिल गया पार्सल आज आउट फॉर डिलीवरी है। जैसे देख सकते ये मैं आपको पैकेजिंग अनबॉक्सिंग करके दिखा देता हूँ। देख सकते ये काट लिया, देख सकते इधर भी सील है। देख सकते मतलब कितना प्रोफेशनल, आप अंदाजा लगा सकते हो बैठ के। देख सकते सील दिया है इन्होंने, मतलब जैसे ये वाला प्रोडक्ट है हिंदुस्तानी लीवर, मतलब इंडिया का सबसे बिगेस्ट कंपनी, सबसे बिगेस्ट मतलब जैसे तो इसका ये क्या मतलब कंपनी है और ये सैंपल बांट रहा है। तो जैसे तो ये मतलब ज़्यादातर लोग को पता नहीं, और सब ऑल इंडिया डिलीवर मतलब नहीं है, कुछ मतलब स्टेट में इसका डिलीवर नहीं है। तो उसका भी प्रॉब्लम बताना, सबके स्टेट में डिलीवर करवा दूंगा आपका भाई किस लिए सब, मतलब आप बाद में सब प्रोसेस बताने वाला। सबसे पहले तो अनबॉक्सिंग देख लो आप। सबसे पहले देख सकते इस प्रकार का इसमें हेलो कुछ तो है, हेलो प्रकार का एक पैम्पलेट है। देख सकते इसको हम इन्हें कर देते, इसके अंदर भी एक पार्सल है। देख सकते मुझे तो लग रहा है मैंने कुछ मतलब 100-150 का खाना मंगा लिया और आ गया, मतलब चॉकलेट मंगा लिया 100-150 का, 1 रुपये का चॉकलेट। तो इस प्रकार का पैकेजिंग देख सकते इसके अंदर ये कंफर्ट का जेल है, वॉशिंग डिटर्जेंट है। तो आपको देख सकते कंफर्ट का ये 3 पैकेट आया है। तो और ये है इसके अंदर दोस्तों, और ये है पियर्स का। देख सकते पियर्स का एक सोप है, तो बहुत अच्छा है। और इसके अंदर बस खाली है, बस इतना ही। दोस्तों देख सकते मतलब आप अपने टाइप से कुछ भी मंगा सकते, कुछ भी। मुझे अच्छा लगा, मैंने ये मंगाया। आपको मैं आपकी आगे बताने वाला। तो चलिए। तो दोस्तों आप साइड में देख सकते हो मैंने फेसबुक का पेज ओपन कर लिया। फेसबुक आपको सर्च के आइकॉन पे क्लिक करने के बाद आपको एक चीज़ सर्च करनी है, क्या सर्च करना है पॉन्ड्स। तो आपको देख सकते हो मैंने पॉन्ड्स सिंपली से सर्च कर लिया। सर्च करने के बाद आपको मैं दिखा देता हूँ। आपको क्या करना है, ये वाला मतलब ये वेरीफाइड का टिक आता है, वो वाला प्रोफाइल है, उस पर सिंपली से क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, देख सकते ये इस प्रकार इंटरफेस आएगा इसका। और आप इंटरफेस आने के बाद आपको क्या करना है, इसको सिर्फ स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको देख सकते हैं फ्री और ये लिमिटेड टाइम का एक ऑफर दिख रहा है। लिमिटेड टाइम तो नहीं है, ये पिछले 5 साल से चल रहा है दोस्तों, क्योंकि मेरे एरिया में सर्विस नहीं, तो मैंने अभी अनलिमिटेड मतलब एक ट्रिक लगा, तो मेरे एरिया में तुरंत डिलीवर हो गया। तो आपको भी एरिया में डिलीवर नहीं होता होगा तो आपको भी डिलीवर करवा दूंगा दोस्तों। देखो तो ये वाला बैनर दिख रहा होगा, आपको बैनर दिखने के बाद आपको एक इधर मोर का ऑप्शन दिख रहा होगा। मोर पे ऑप्शन क्लिक करने के बाद आपको एक इधर लिंक दिखेगी। लिंक दिखने के बाद आपको सिंपल से उस पर टैप करना है। तो मैं आपको टैप करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हो टैप करेंगे तो आपको इससे इंटरफेस खुलेगा। इंटरफेस खुलने के बाद आपको देख सकते ये वाला फॉर्म फिलअप करने का आएगा। तो आपको सबसे पहले है ना फॉर्म फिलअप करना है इसमें से। तो मैं आपको फॉर्म फिलअप करके दिखाने वाला हूँ। आपको क्या करना है, इधर आपको पिन कोड, सबसे पहले आपका स्टेट का पिन कोड है वो इंटर करना, मतलब स्टेट का नहीं, आप जिधर रहते हो उसका पिन कोड इधर सबसे पहले इंटर करना है। तो आपकी एरिया में डिलीवर नहीं करता होगा तो आपको क्या करना है, तो मैं सबसे पहले मेरा पिन कोड आपको डाल के दिखा देता हूँ। देख सकते वैलिडेट पे चेक करते देख सकते मेरे एरिया में तो वही इधर दिखा रहे, देख सकते। तो मेरे एरिया में ये डिलीवर है, आपके एरिया में डिलीवर नहीं होता तो आपको क्या करना है, आपको सिर्फ पिन कोड पे ना आपको चेक करना। आपको नहीं आ रहा तो क्या करना है, यही पिन कोड उठाना है, इधर ही डालना है। यही पिन कोड नहीं हो रहा तो आपको क्या करना है, दूसरा पिन कोड डालना है। मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूँ। तो ये नहीं हो रहा तो आपको क्या करना है, ये वाला पिन कोड उठाना है 410218, साइड में भी दिख रहा होगा, यही पिन कोड उठाना है आपको और इधर डालना है। डालने के बाद आपको क्या करना है, ये पूरा आपका नेम मोबाइल सब ईमेल इसमें भर देना है। भरने के बाद आपको क्या करना है, एड्रेस लिखा है आपको, देख सकते ये वाला एड्रेस का लाइन लिखा है। देख सकते ये वाला एड्रेस के लाइन पे आपको पूरा आपका एड्रेस डालना है। एड्रेस डालने के सबसे लास्ट में आपको पिन कोड लिखना है। चाहे आप मतलब 2-3 बार देख लो, पर आपका पिन कोड आपको कंपलसरी इधर लिखना है। आपका मतलब एरिया का पिन कोड है वो कंप्लीट इधर रखना है, नहीं तो आपका मतलब एरिया में डिलीवर नहीं होगा। तो आप सबसे पहले पिन कोड डालने के बाद आपको मेल पे एड्रेस फिलअप करना है। तो मैं आपको सब फिलअप करके दिखा देता हूँ एक बार। तो देख सकते हो आपको और एक प्रोसेस करना है। इधर देख सकते हो मैं आपको बता देता हूँ, ये वाला एक टिक का देख सकते हो, एक्सेप्ट टर्म्स एंड कंडीशन, ये 3 टिक है। आपको सबसे इधर टिक करना है, 3 भी मतलब तीनों टिक पे टिक करना है। टिक करने के बाद आपको मतलब आगे का कुछ भरना है, मैं आपको सब बताऊँगा। तो दोस्तों देख सकते हो आप, इसके बाद आपको क्या करना है, इधर मतलब 4 ऑप्शन दिख रहे हैं, साइड में दिख रहा होगा आपको 4 ऑप्शन दिख रहे हैं। 4 ऑप्शन पे आपको कुछ मतलब आपको कुछ मैंडेटरी क्या क्लिक करना है। आपको क्या घर में है मशीन, मतलब आपके पास मशीन है तो क्लिक कर सकते हो, वॉशिंग मशीन मतलब कुछ है वो क्लिक कर दो। मैं आपको टॉप लोड मशीन वॉश पे आपको क्लिक करके दिखा देता है। क्लिक कर दिया, देख सकते हो। और देख सकते हो आपको क्या करना है, इसके बाद ओटीपी आएगा। ओटीपी फिलअप करने के बाद फिलअप कर आप ओटीपी फिल कर दोगे, फिर आपको एक व्हाट्सएप पे मैसेज आएगा। व्हाट्सएप पे मैसेज आने के साइड में इस प्रकार की आपको इस प्रकार मतलब सैंपल रिसीव हो जाएगा 2 ही दिन में। आपके मतलब स्टेट
डेट के हिसाब से है, आपकी डेट के हिसाब से आपको मतलब कुछ किसी भी दिन मतलब ऑर्डर रिसीव हो सकता है, तो जैसे अपडेट दे देते। तो दोस्तों तो ये आज की वीडियो में था। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। तो दोस्तों हमारे टेलीग्राम ज्वाइन करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो में कमेंट कर देना और वीडियो कैसा लगा लाइक का बटन हिट करने के लिए बिल्कुल मत भूलना।